disclaimer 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 हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर एम.आर. चौहान, फिजियोथेरापिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। हमारे पास अभी पेशेंट हैं जिनको नेक पेन, अपर बैक पेन है, थोरासिक रीजन में उनको पेन है, 3-4-5 दिन से है और काफ़ी प्रॉब्लम है उनको। और आज हम उनको कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के थ्रू उनका ट्रीटमेंट करते हैं, जिससे कि उनको इमीडिएट पेन रिलीफ हो जाएगा तुरंत प्रभाव से। तो आइए हम अब अपने पेशेंट की कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करते हैं। आइए देखते हैं। कहाँ था उसमें? ये इधर भी आ रहा है, तो ऐसे करने में दिक्कत है? ऊपर करने में, इधर करने में, इधर करने में, इधर करने में यहाँ आ रहा है, इधर में
ठीक है ना। अभी ये वीडियो देखा, हमने कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के थ्रू पेशेंट को इमीडिएट रिलीफ दे दिया। अब पेशेंट एक ही विजिट में ठीक हो गया हमारा। तो हम आपसे अपेक्षा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा दें, शेयर कर दें, लाइक कर दें, और हम अच्छे अच्छे वीडियो आपके लोगों के लिए बनाते रहेंगे। और पहले भी हमने काफ़ी वीडियो बना रखे हैं, उनको देखने से भी आप अपनी उन वीडियो के थ्रू हेल्प ले सकते हैं। तो आगे भी हम बनाते रहेंगे, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, आपको अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। थैंक यू वेरी मच।